अस्सलाम वालेकुम माय डियर फ्रेंड, वेलकम बैक अगेन माय यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लैट शूज़ डिज़ाइन आइडियाज़ लेकर आई हूँ। लेदर फ्लैट शूज़ डिज़ाइन आइडियाज़ आज की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल रहेगी और वीडियो आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगी। डिसेंट एंड ब्यूटीफुल आइडियाज़ डिज़ाइनिंग आप लोग मेरे चैनल पर देखते रहिएगा, इंजॉय करते रहिएगा और मुझे सपोर्ट करते रहिएगा। आपको मेरे चैनल पर बहुत ही ब्यूटीफुल डिसेंट आइडियाज़ डिज़ाइनिंग शूज़ के रिलेटेड चैनल पर देखने को मिलती रहेंगी, जिन्हें आप लोग कॉपी कर सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं और भी न्यू आइडियाज़ एंड डिज़ाइनिंग मेरे चैनल पर देख सकते हैं। सो गाइस, मुझे सपोर्ट करते रहिएगा, न्यू आने वाले वीडियोस और आइडियाज़ को लाइक करते रहिएगा, इंजॉय करते रहिएगा। मैं आप लोगों के लिए बहुत ही ब्यूटीफुल डिसेंट आइडियाज़ डिज़ाइनिंग शूज़ के रिलेटेड अपने चैनल पर शेयर करती रहूँगी और आप लोगों के लिए बेस्ट एंड ब्यूटीफुल वीडियोज़ और आइडियाज़ लेकर आती रहूँगी। ऐसे ही और भी बहुत ही ब्यूटीफुल न्यू डिज़ाइनिंग आइडियाज़ आप लोग मेरे चैनल पर इंजॉय कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं। सो गाइस, मुझे सपोर्ट करते रहिएगा, न्यू आने वाली वीडियोज़ और आइडियाज़ को लाइक करते रहिएगा। डिफरेंट एंड ब्यूटीफुल आइडियाज़ आप लोगों के लिए अपने चैनल पर लेकर आती रहूँगी और भी बहुत ही ब्यूटीफुल आइडियाज़ आप लोग देख सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं। सो गाइस, मुझे सपोर्ट करते रहिएगा, न्यू आने वाली वीडियोस और आइडियाज़ को लाइक करते रहिएगा, इंजॉय करते रहिएगा। डिसेंट शूज़ आइडियाज़, लेदर शूज़, सिंपल फ्लैट शूज़ आइडियाज़ आप लोग मेरे चैनल पर देख सकती हैं। मैं आप लोगों के लिए अपने चैनल पर डिफरेंट आइडियाज़ लेकर आती रहूँगी। सो गाइस, मैं उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल रहेगी। वीडियो आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, इन वीडियो को अपने फ्रेंड, फैमिली मेम्बर, रिलेटिव के साथ भी ज़रूर शेयर करते रहिएगा। डिफरेंट एंड ब्यूटीफुल स्टाइलिश आइडियाज़ डिज़ाइनिंग शूज़ के रिलेटेड और बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लैट सैंडल्स के रिलेटेड देखते रहिएगा। सो गाइस, मिलते हैं न्यू वीडियोज़ के साथ। टेक केयर गाइस, अल्लाह हाफिज़।